हेलो दोस्तों, प्राइम एक्शन में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों, दिल से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, फ्रिज में जो चोकिंग हो जाती है या फिर लीकेज होती है, ये दो प्रॉब्लम के बारे में आज हम बात करेंगे और साथ में हम उसका प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे कि क्या किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं और किस तरीके से प्रॉब्लम को सोल्व किया जाता है। आज हम दो टॉपिक पे बात करेंगे जिससे कि आपको बिल्कुल 100% आपको श्योर हो जाएगा कि हाँ इसमें लीकेज है या फिर इसमें चोकिंग है। आज दोनों प्रॉब्लम का आज हम सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा वॉच कीजिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं प्रैक्टिकल के करके भी दिखाऊंगा आपको और थ्योरी भी है दोस्तों, दोनों चीजें आपको इसमें बताऊंगा मैं और साथ ही एकदम 100% एकदम कारगर तरीके से मैं आपको बताऊंगा, बारीक से बारीक जानकारी भी दूंगा। भले से ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए लेकिन इस वीडियो में आपको प्रॉपर जानकारी आपको मिलने वाली है लीकेज और चोकिंग के बारे में दोस्तों। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं कहना चाहूंगा, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर कीजिए। सिर्फ आप एक अंगूठा लगना है, बाकी कुछ नहीं है। इससे हमारा मनोबल बढ़ता है और साथ में जब आप हमें लाइक करते हैं तो हमें मन करता है कि और अच्छी अच्छी वीडियो बनाएं और मेहनत ज्यादा से ज्यादा करें और वीडियो अच्छी से अच्छी क्वालिटी में बनाने की कोशिश करें। तो दोस्तों प्लीज प्लीज लाइक जरूर करें और शेयर इस वीडियो को जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूंगा दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर मैं इसी तरीके से नई से नई वीडियो डालता रहता हूं और आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे फ्रिज के पीछे आ चुके हैं। आप देख रहे हैं कंप्रेसर है, इसकी मैं पिछली वीडियो बना चुका हूँ कि किस तरीके से हम आइडेंटिफाई करें कि गैस इसमें है या नहीं है। अगर आपने वीडियो वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ये कंप्रेसर है, ये चालू कंप्रेसर है, मतलब हमारा फ्रिज चल रहा है। लेकिन सबसे पहले अगर आपका कंप्रेसर चल रहा है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोस्तों चोकिंग की, कि चोकिंग आखिर आती क्यों है और जब ये आ जाती है तो हमको कैसे पता चले कि इस फ्रिज के अंदर चोकिंग है। तो सबसे पहली बात दोस्तों मैं कहना चाहूंगा कि चोकिंग आती क्यों है दोस्तों। चोकिंग दोस्तों कई कारणों से आती है। सबसे पहला कारण है दोस्तों उसमें मॉइस्चर। मॉइस्चर का मतलब है जब फ्रिज पुराना होता जाता है या फिर उसमें कचरा होता है तो कभी कभी क्या होता है, ये जो पाइप आप देख रहे हैं, ये जो कंडेंसर का पाइप है या और पाइप कह लीजिए या तेल होता है इसके अंदर, तो कई कारणों से आता है। तो सबसे पहला कारण होता है मॉइस्चर। तो जब मॉइस्चर आता है जो जंग कहलाती है, तो वो मॉइस्चर क्या होता है, जब गैस के साथ वो घूमता है तो घूमते घूमते वो फिल्टर में आता है। तो आपको ये फिल्टर किस लिए होता है दोस्तों, ये फिल्टर इसीलिए होता है कि कोई भी कचरा आए तो वो यहाँ पे रुक जाए। लेकिन वो बहुत बारीक अगर कचरा होता है तो वो कैपलरी में चला जाता है। तो वो दोस्तों जब फिल्टर में जाता है तो वो सीधा कैपलरी में आ जाता है। आप देख रहे हैं कैपलरी के अंदर बहुत सुई की बराबर एक सुराग होता है जिससे कि ये हमारा ठंडा करने में वर्क करता है। तो जब ये सुई की बराबर में कोई भी एक बारीक सा कचरा जाएगा तो वो कहीं ना कहीं अटक जाता है। अब सपोज कर लीजिए कि आपका फ्रिज जो है चोक हो गया है, तो वो क्या होगा, ज्यादातर क्या होता है कचरा ही आता है। और दूसरा कारण ये होता है, कचरे के अलावा क्या होता है, इसमें जो तेल होता है कंप्रेसर के अंदर, तो गैस के साथ साथ जो जब ये प्रेशर फेंकता है अपना, तो उसके साथ साथ क्या होता है, तेल जो है इसके साथ चला जाता है। जब साथ चला जाता है तो ये तेल जो है ना सीधा हमारे फ्रीजर में जाता है। जब ये फ्रीजर में जाता है तो वहां पे क्या होता है, ये जो गैस को आगे जाने का रास्ता होता है वो बिल्कुल रोक लेता है। जब गैस आगे जाना बंद हो जाती है या हल्की गैस जाती है तो कूलिंग हमारी बहुत कम हो जाती है और कम होते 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 वो बिल्कुल ठंडा करना बंद कर देता है। और फिर उसके बाद क्या होता है, जब तेल आगे जाना बंद हो जाता है तो वो गैस को भी हमारी रोक लेता है, जिससे कि उसका जो सर्कुलन होता है, जो ठंडा करने का जो प्रोसेसर होता है, वो एकदम बंद हो जाता है। जब सपोज कर लीजिए कोई भी रास्ता है अगर उसको बंद हो जाए तो वो जो उसका वर्क है, जो उसका काम है, वो बिल्कुल बंद हो जाता है। उसके बाद दोस्तों फ्रीजर में से जो तेल आता है तो वो जाता है हमारा सीधा यहाँ पे, जो सेक्शन लाइन आती है वो यहाँ पे तेल वापसी में आ जाता है। लेकिन वो इतना तेल नहीं होता है, जो कि वो इतना प्रेशर से नहीं होता है जो कि तेल हमारा वो वापसी आ जाए। वो कैपलरी के अंदर, फिल्टर के अंदर एंड हमारे जो फ्रीजर है उसके अंदर वो तेल रुक जाता है, जिससे कि बहुत से कारणों से हमारी जो फ्रिज की कूलिंग है वो उस पर भी फर्क पड़ता है और साथ में जो हमारी चोकिंग की दिक्कत है वो भी बढ़ जाती है। तो उसके बाद दोस्तों ये तो हुई दोस्तों हमारी चोकिंग की बात। अब बात कर लेते हैं दोस्तों लीकेज की। अब लीकेज क्यों आती है दोस्तों, लीकेज दोस्तों वो इसलिए आती है क्योंकि जब यहाँ पे आप देखें, कोई भी आपने टाका देखा होगा, तो दोस्तों ये जो आप टाका देख रहे हैं तो कभी कभी जो मैन्युफैक्चर होते हैं जो टाका लगाते हैं या हम भी कहीं काम करने जाते हैं तो हमारी कोई ना कोई कमी रह जाती है जिसकी वजह से ये टाका यहाँ से लीक हो जाए।
तो लीक जब होगा तो यहाँ से गैस निकल जाएगी, जिससे कि गैस हमारी खत्म हो जाएगी और वहां पे क्या होगा, हवा जो ऑक्सीजन होती है जो हम सांस लेते हैं वो ऑक्सीजन उसके अंदर चली जाती है और गैस हमारी खत्म हो जाती है, तो जिसकी वजह से वो हमारी लीकेज की वजह से ठंडा करना बंद कर देता है। और दूसरी चीज दोस्तों, कभी कभी जब पुराना फ्रिज हो जाता है तो ये जो पाइप होते हैं ये गलने लगते हैं, जिससे कि ये टांके भी थोड़े थोड़े गल जाते हैं जंग वगैरह से, तो उसकी वजह से भी लीकेज हमारी हो जाती है। कभी कभी दोस्तों होता क्या है, जो आप फ्रीजर जो जहाँ पे ठंडा होता है, जहाँ पे बर्फ जमती है, वहां पे क्या होता है, जब ज्यादा बर्फ जम जाती है तो कस्टमर क्या करता है, वो चाकू वगैरह से, पेचकस वगैरह से वो उसको छुटाने लगता है। तो जब वो छुटाता है तो जब ठंडा होता है तो वो चाकू जो है ना अपना काम कर देता है और उसमें सुराग हो जाता है फ्रीजर के अंदर। जब वो फ्रीजर के अंदर सुराग हो जाता है तो उसको पता भी नहीं चलती है और गैस निकल जाती है और ठंडा करना वो बंद कर देता है। तो कई कारण होते हैं दोस्तों ये लीकेज के और चोकिंग के, तो जिसके बारे में मैंने आज बात करी। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों प्रैक्टिकली। तो जब आप कभी भी जब फ्रिज के अंदर चोकिंग होती है तो चोकिंग में क्या होता है दोस्तों, जो ये आप पाइप देख रहे हैं, तो यहाँ पे यहाँ तक, तो जब यहाँ से पाइप, जब ये कंप्रेसर चलेगा तो यहाँ से जब इसके अंदर जो गैस होगी जितनी भी, ये अपना काम करेगा और यहाँ से गैस फेंकने लगेगा। जब ये गैस यहाँ से फेंकने लगेगा तो जब होती हुई गैस हमारी कहाँ आ गई, वो आ गई हमारी फिल्टर में। और जब फिल्टर से जब यहाँ से चोक होगी, इसके आगे गैस नहीं जा रही होगी, तो ये जो कैपिलरी है और जो फिल्टर है ये आपका बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। जैसे कि आपने देखा होगा फ्रीजर में कभी कभी इस पे बर्फ भी जमने लगती है और कभी कभी क्या होता है, वो ये जो है ना ठंडा होने लगता है। जब सपोज करो ये ठंडा हो रहा है तो आपको आइडिया लगा लेना चाहिए कि हाँ हमारा जो फ्रिज है वो चोक है। जब आपका फ्रिज चोक होगा तो कैपिलरी हमारी जो है ना बिल्कुल ठंडी चलने लगती है। जब ये ठंडी चलने लगे, फिल्टर ठंडा चलने लगे, आप जब भी कभी जाएं किसी कस्टमर का, तो सबसे पहले आप देखें कि ये जो चोक है, जो फ्रिज का भी चोक होता है, तो ये आपकी कैपिलरी कहीं ऐसा तो नहीं कि ठंडी हो रही है। अगर आपकी कैपिलरी ठंडी हो रही है तो समझ लीजिए कि वो फ्रिज चोक है। तो चोक में क्या क्या हमें बदलना पड़ता है दोस्तों, सबसे पहले जो चोक होता है तो सबसे पहले कैपिलरी चोक होती है या फिर आपका फिल्टर चोक होता है। दोनों में से एक चीज आपकी चोक होगी, तो वो आप कैसे पहचानेंगे, या ये हमारा फिल्टर चोक है या हमारी कैपिलरी चोक है। कैपिलरी वगैरह चेक करने के लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, यहां से आपको सेक्शन लाइन जो होती है दोस्तों, आप जानते होंगे सेक्शन लाइन किसे कहते हैं। सेक्शन लाइन वो होती है दोस्तों जो फ्रीजर के अंदर से जो पाइप हमारा आ रहा होता है, जो कंप्रेसर में कुछ जा रहा होता है, उसको कहते हैं दोस्तों सेक्शन लाइन। सेक्शन लाइन आपकी इधर भी हो सकती है और चाहो तो आप इधर भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी इधर हो या इधर हो, कोई भी आपको परेशानी नहीं होने वाली। उसके बाद आप यहां से उसका पाइप अलग कीजिए। आपको फिल्टर वगैरह यहां से कोई भी अभी कुछ भी नहीं काटना है, आपको बस इतना करना है, सीधा आपको यहां से पाइप काटना है और साथ में यहां से इसको अलग कर देना है। मतलब यहां से हवा जाएगी और यहां से होती हुई, फिल्टर में होती हुई, कैपिलरी में होती हुई और आपके फ्रीजर में होती हुई यहां से निकलनी चाहिए। अगर यहां से निकल रही है आपकी, तो आपकी कोई भी चोकिंग नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप गैस डाल दीजिए, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। साथ में जब आप गैस डालें तो आपको ये जो फिल्टर है, आपको इसको चेंज करना ही करना है। आप जब भी कभी गैस डालें, आप फ्रिज के अंदर कभी भी गैस डालने जाए, तो आप ये जो फिल्टर देख रहे हैं, तो इसको आपको चेंज करना ही करना है, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा कचरा इसी के अंदर होता है। और जब आप इसको चेंज करेंगे तो आपकी जो कूलिंग है उस पर भी फर्क पड़ जाएगा, कूलिंग आपकी बेहतर हो जाएगी। अब दोस्तों इसमें हमें यहां से जब पाइप आप काटेंगे और कंप्रेसर को आपको चला देना। ये हमने कंप्रेसर चला दिया है और कंप्रेसर हमारा चल चुका है। और आप देखेंगे यहां पे जब आप हाथ लगाएंगे इस तरीके से, तो हमारी हवा अगर नहीं आ रही है, कुछ देर आपको लगाए रखना है। जैसे कि आप फ्लैशिंग करते हैं उस तरीके से आपको यहाँ पे हाथ लगा के और इसको लगाए रखना है कुछ देर। अगर आपका प्रेशर अगर यहाँ से होता हुआ, अगर कैपिलरी में होता हुआ और यहाँ से निकल रहा है, तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं है, कैपिलरी बंद नहीं है। लेकिन फिर भी आपको गैस डालते हुए आपको इस फिल्टर को चेंज करना ही करना है। इस तरीके से आपको, जैसे कि मैं कर रहा हूं, इस तरीके से आपको देखना है। हो सकता है कि तेल की वजह से भी ये कैपिलरी चोक हो जाती है, जिससे कि आप इस तरीके से फ्लैशिंग करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो कैपिलरी आपकी खुल जाएगी। अब दोस्तों सपोज कर लीजिए कि यहां से हवा नहीं आ रही। अब सपोज कर लीजिए कि आपकी जो हवा है वो इस सेक्शन लाइन से नहीं आ रही है, तो आपको क्या करना है, तो इस फिल्टर को आपको यहां से, आप देख रहे हैं यहां से इसको काट देना है। आप ये जो देख रहे हैं फिल्टर के जस्ट नीचे कैपिलरी है, इसको आपको हटाना है। इस तरीके से ट्यूब कटर की मदद से आपको इसको काट देना है और काटने के बाद इसको करना है अलग। आप देखेंगे ये कैपिलरी, हमारी जो
जो फ्रीजर में से कैपिलरी आई थी वो हट गई है और अब हम दोबारा से इसको हम चलाएंगे कंप्रेसर। तो दोस्तों कंप्रेसर हमने कर दिया है चालू, लेकिन यहाँ पे हमें कोई भी हवा निकलती हुई नजर नहीं आ रही है। जब आपके फिल्टर में से कोई भी हवा यहां से ना निकले तो समझ लेना कि आपका जो फिल्टर है वो चोक है। आप यहां से काट के और दूसरा फिल्टर लगा दीजिए, क्योंकि फिल्टर तो आपको वैसे भी लगाना है और वैसे भी लगाना है अगर गैस चार्ज आप कर रहे हो तो, लेकिन आपको आइडेंटिफाई करना है। उसके लिए मैंने ये आपको बताया है कि आप यहां से काटिए, अगर हवा नहीं निकलती है तो फिल्टर चेंज कर दीजिए। फिल्टर तो आपको चेंज करना ही है। उसके बाद सपोज कर लीजिए कि आपका यहां से हवा निकल रही है और निकलने के बाद हमारी जो कैपिलरी है वो चोक है। अब उसको आपको बदलना पड़ेगा। उसको बदलने के लिए क्या होगा, यहां से आप देख रहे हैं अगर कोई भी फ्रीजर आपका यहां आप देख रहे हैं पूरी असेंबल्ड है, मतलब अलग कैपिलरी नहीं है, तो आप कैसे बदलेंगे। तो दोस्तों वो कैपिलरी हमारी नहीं बदली जा सकती है। अगर वो कैपिलरी नहीं बदली जा सकती है तब हमें क्या करना होगा, उसके बाद दोस्तों ये पूरे का पूरा हमें जो इसका फ्रीजर होता है दोस्तों वो हमें चेंज करना होता है। तो दोस्तों आपको पूरे का पूरा फ्रीजर बदलना ही होगा। उसका ऑप्शन यही है दोस्तों, अगर फ्रीजर आपका असेंबल्ड है, पूरी कैपिलरी आप असेंबल्ड है, तो आपको पूरा फ्रीजर ही बदलना पड़ता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगली वीडियो जो हमारी होगी वो होगी किस तरीके से फ्रीजर को चेक किया जाता है प्रेशर भर के। दोस्तों वो प्रेशर क्या दोस्तों, मैं एक एक पार्ट्स आपको चेक करके बताऊंगा कि किस तरीके से हर एक पार्ट्स को, जैसे कि कंडेंसर हो गया और हमारा फ्रीजर हो गया, किस तरीके से हम उसको चेक कर सकते हैं प्रेशर भर के। तो बने रहिए दोस्तों हमारे प्राइमेक्स चैनल पर। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद है तो लाइक जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों में, और अपने जितने भी आपको मिलने वाले हैं सब में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय बाय।